नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे और आपके चैनल मोटर हेड रिव्यूज़ पर। तो साथियों फिर से एक अपडेट के साथ और एक रियल फैक्ट के साथ। ये है मेरी अपाची 180 2V। ये देख लो भाई, अपाची 180 की बैचिंग, इधर RTR। और दोस्तों इसका मैंने 1 साल का रिव्यूज़ आपको दिया था। अभी 1 साल के अंदर जो बाइक में दिक्कत आई है अभी, तो ये देखो भाई, ये मेरी अपाची 180। इसका अब साउंड आपको चेक कराता हूँ।